ਜੰਮੂ ਤੋਂ 60 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰੀ ਤੇ ਦੇਵਕਾ ਨਗਰੀ ਆਪ ਸ਼ੰਭੂ ਮਹਾਕलेश्वर ਮੰਦਿਰ ਪੁੜੇ ਸ਼ੰਕਰਦਾ ਮੰਦਿਰ ਜਿੱਥੇ ਦੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ 2200 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਇਹ ਮੰਦਿਰ ਹੈਗਾ ਵਾ ਇਸ ਦਾ ਕੀ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈਗਾ ਵਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਰੂਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਵਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਸ ਮੰਦਿਰ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਨੇ ਅ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਬਤਾਈਏ ਕਿ ਆਪਕਾ ਸ਼ੁਭਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਰਮੇਸ਼ ਨਾਥ ਹੈ ਅ ਕੀ ਇਸ ਮੰਦਿਰ ਦਾ ਕੀ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ इस मंदिर का इतिहास है ये आप शंभु प्राचीन महाकालेश्वर मंदिर है तो राजा वंतिकापुरी ने बनवाया था और ये जो धूना है बाबा पानी नाथ ने चेतन किया था 2200 साल पुराना धूना है उससे पहले का ये मंदिर है तो ये देवका नगरी जो है गौरजा गंगा माता की बड़ी बहन है और जहाँ से हस्तियाँ हस्तियाँ वगैरह नहीं उठाई जाती और अस्थियाँ जहाँ पे जो संस्कार होता है आज जल में छोड़ के दूसरे दिन अपने आप लुप्त हो तो जाती हैं अस्थियाँ कहाँ जाती हैं कहाँ नहीं जाती उसका कोई पता नहीं लगता है बाकी ये देवका नगरी है राम मंदिर है जहाँ तहत्तर फुट की भोलेनाथ की मूर्ति बनवाई हुई है श्रद्धालुओं ने जहाँ के उधमपुर के वासियों ने बड़ी श्रद्धा लगन के साथ पुराना शिवलिंग भी है उसके साथ तो नीचे पीछे राम मंदिर है बगल में चित्रगुप्त का मंदिर है फिर आगे मंदिर है राजा महाराजाओं के टाइम का बना हुआ ये सब एरिया है एक किलोमीटर के एरिया में मंदिर ही मंदिर हैं तो जहाँ जो भी श्रद्धालु श्रद्धा से आता है तो इस देवका माई का स्नान करेगा इस मंदिर के दर्शन करेगा अपने जन्म जन्मों के पाप काटता है जैसे सुदमहादेव जाते हैं या जा जैसे अमरनाथ जाते हैं तो इस रास्ते से उधमपुर इस मंदिर में ਆ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਸ਼ਰਧਾਲੂઓ ਜੇ ਜਾਣਗੇ ਆਉਣਗੇ ਤਾਂ ਇਸ ਮੰਦਰ ਕੀ ਵੀ ਆਸਥਾ ਹੋਰ ਬਣੀ ਰਹੇਗੀ ਔਰ ਸ਼ਰਧਾਲੂਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਸ ਦਾ ਉਣੇ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਗਾ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਸ਼ਰਧਾਲੂਆਂ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਮਨ ਯਾਤਰਾ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਸ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜੰਮੂ ਤੋਂ ਜੰਮੂ ਆਨੇ ਹੋ ਤਾਂ ਜੰਮੂ ਤੋਂ 60 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਦੂਰੀ ਤੇ ਉਦਮਪੁਰ ਬਸਿਆ ਹੋਇਆ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ जिथे की आप शंभू महाकालेश्वर मंदिर है भोले शंकर का आशीर्वाद भी आके प्राप्त कर सकते हो कैमरा परसन प्रनीत अरोधमपुर महाराज आपका नाम क्या है जो जो कुंड बने हुए हैं अलग अलग कुंड बने हुए हैं इनका क्या महत्व है इनका महत्व ऐसे जे ये जे ये कपड़े धोने का बनाया ये अपने नहाने का ये के एक कुंड बनाया वो पानी पीने का है ये अपने उसमें चढ़ता है शिवलम पे दुनिया पानी चढ़ाते पीते बड़ी बड़ी दूर से पानी लेने आते हैं इधर पीने के लिए ये गुप्त गंगा है इधर स्थान बहुत अच्छा स्थान है इधर बहुत दुनिया आती है कोई मालूम नहीं इसका जम्मू कश्मीर के श्रीनगर के रियाना पंजाब का अच्छा हरिद्वार का सब आते इधर एक बड़ी बहन है गंगा की देव का माता देव का माता बड़ी बहन है बहुत अच्छा स्थान है इधर बंदे को बहुत शांति मिलती है इधर कब शिव लंगा अंदर असली पुराना का इधर रक्ष रहता था कब रक्ष दुर्ध गंगा चलती थी दुनिया पीती थी ये बेचने शुरू हो गए तेरे पानी बन गए फिर इधर वो रहता था देव रहता था इधर दे देव रहता था इधर वो फिर भोलेनाथ ने तुरसूल मारी उसके उसको बोल के कहता मैं एक आदमी आपको को रो डेली दूंगा कुछ शमशान कार्ड में दफलो तो आप पता नहीं कितने आते कितने नहीं आते बहुत दूर दूर दुनिया आती रोज के बीस पच्चीस रोज डेली आते थे ये शुद्ध सुद, शुद्ध महादेव देव भोलेनाथ का है इधर बहुत अच्छा स्थान इससे अच्छा कोई नहीं बने अच्छा कौन से ये बना है इतना पैसा आया मोदी ने दिया था उतना पैसा नहीं लगाया इतना पैसा नहीं लगाया था क्या लगाया ये पत्थर लगाया इसको नीचे कर दुनिया बाहर गई टूर है चाले आते देखते बड़ी बहन गंगा है देव का ये माता है इसको दुनिया नाती कर रही इसका मालवा गाड़ी लगी है इसका मालवा इसमें लगा दिया फिर इतना पानी एक एक फुट पानी है दुनिया नहाती इधर बाहर की दुनिया आती जब ने नहाती पानी पी के पीते पानी पानी जरूर पी के जाते तो क्या बात है इधर कुछ नहीं तो, साफ सफाई नहीं है यहाँ पे है ही नहीं बिल्कुल ही नहीं देखो ना निकाला आप इधर भी देखो ना एक फुट पानी है साफ सफाई नहीं है कितना पैसा आया पता नहीं कितना करोड़ रुपया आया था कुछ नहीं लगता